अस्सलाम वालेकुम। ख्वाजा अदी इलेक्ट्रॉनिक्स लेके आया आपके लिए पूरे 15% का डिस्काउंट। अब हासिल करें 2 टन की एसी कैबिनेट पूरे 24,000 BTU के साथ। टीवी लॉन और बड़े हॉल्स के लिए बड़ा बेस्ट ऑप्शन है। बिजली की बचत भी करती है और लॉन्ग एयर थ्रो के साथ, R410 गैस के साथ, एनर्जी सेविंग, 4D एयर फ्लो और लॉन्ग थ्रो के साथ आपके हाल को करे मिनटों में चिल। आज ही हासिल करें हमारी करीबी किसी भी शॉप पे ख्वाजा अदी इलेक्ट्रॉनिक्स। हमारा एड्रेस है 8E ब्लॉक, ख्वाजा किबला आलम रोड, नज़्म निज़ाम बैंक, चिश्तियाँ। हमारा राब्ता नंबर है 030095222370।